दोस्तों इस वीडियो में बता रहे होते हैं कि पंखा में बिस्किट लगाने के बाद ये भी घूम जाता है, तब ये टूट जाता है। तो लड़का एक पंखे की पट्टियां खोल देता है और एक बिस्कुट को खा लेता है और उसके बाद एक बिस्कुट में अच्छे से बीच में होल कर देता है। दोस्तों 1 मिलियन के बहुत करीब हैं और इसी महीने 1 मिलियन सब्सक्राइबर हो भी जाएंगे। और यार आपका एक सब्सक्राइब करने से मेरे 1 मिलियन कंप्लीट भी हो जाएंगे। और एक लाइक भी कर दो और हाँ, अपने प्यारे शहर का नाम भी लिख दो कमेंट में, ताकि मुझे पता चल सके कि मेरे सब्सक्राइबर कहाँ से हैं। और इसको पंखे में लगाने के लिए रेडी कर लेता है और इसको चला के देखता है तो ये भी बिस्कुट इसका टूट जाता है।